गुड आफ्टरनून, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक। यस्टरडे आई अपलोडेड ए वीडियो अबाउट SBI जूनियर एसोसिएट 2021 नोटिफिकेशन बेस्ड ऑन सम मैसेज दैट इज बीइंग स्प्रेड इन टेलीग्राम ग्रुप। डे बिफोर यस्टरडे आई अपलोडेड ए वीडियो ऑन वेट लिस्ट ऑफ SBI 2020 जूनियर एसोसिएट। नाउ ऑन दीज टू वीडियोज नंबर ऑफ क्वेरीज हैज कम, सो इन दिस वीडियो आई विल ट्राई टू कवर ऑल दोज क्वेरीज सो दैट थिंग्स आर वेरी वेरी क्लियर एंड क्रिस्टल क्लियर टू ईच वन ऑफ यू। नाउ सम पीपल आस्क्ड देयर इज नो ज्वाइनिंग ऑफ SBI जूनियर एसोसिएट, हाउ नेक्स्ट नोटिफिकेशन कैन कम। It's an obvious question, but joining is happening today. So this question is automatically answered. Second is whether waitlist of 2020 notification is affected by 2021 notification. Answer is no. Each and every notification is independent of other. In 2020 notification, they notified certain vacancies, and against non-joining of 2020 candidates and resignations, wait list will be cleared. So those posts are different and they will continue to be filled by wait list 1, wait list 2, wait list 3. Normal practice is first wait list comes after around 2 months from the date of joining of candidates. So this year people are joining on 25th January, that is today. So 2 months means 25th of March. So we can expect first wait list in the month of March, second in the month of June, third can be in September. But does it affect that no new notification will come unless all the three waitlists come? Answer is no. It is a precedence in State Bank of India. Next year notification comes irrespective of the waitlist date. Because waitlist candidates are different and new selected candidates will be different, and these vacancies are potential retirement in State Bank of India during 2021-22. 2020 notification was meant for potential retirement in 2020-21. So every month in banking people retire. So there is a continuous requirement of staff as well as bank is concerned. And some of the people, those got selected in other organization, they leave the bank and vacancies arises. So vacancy filling and vacancy creation and vacancies is a continuous process. So notification for new vacancies can go side by side with the waitlisted candidates. So outrightly, neither we can say notification will come in February or in March or in April. Different experts will give their opinion differently. What suits us? As a candidate, what suits us? For every candidate, early notification suits, because the people, those are becoming overage, they become eligible if notification comes early. Secondly, there is no contradiction between the candidates, those are appearing for this year's election and those are appearing for next year's election. Say you are appearing for SBI PO main. Say you are appearing for RRB officer main. Say you are appearing for IBPS PO main. Definitely you will prepare for main. Why you will start preparation for SBI Junior Associate 2021? There is no logic. Say you are already cleared the IBPS Office Assistant Pre. Definitely you will prepare for IBPS Office Assistant Main. Say you are shortlisted for IBPS Clerk Pre.
for main. Definitely you will prepare for IBPS clerk main. So what will be the set of candidates those will be preparing for SBI Junior Associate 2021? The people who have failed in, who have been successful in all the prelims. So they will start preparation for next year. Then there are some fresh blood. There are some fresh blood. Those will be eligible in 21. They are interested in preparation. They will do preparation. And that's why on the demand of these people, being a prudent person, we started the series of SBI Junior Associate 2021 as well as SBI PO 2021. It is not hindrance in preparation for mains. The people, those have qualified pre, definitely they will first try their luck in mains. Only thereafter they will follow this. But there are large number of candidates. Those have not cleared the pre. So they have to utilize their time. So there is no harm if they start preparation for SBI Junior Associate or SBI PO from day one. Now even RBI notification has come. Dates are very close. So anything can happen. Anything can happen. Last year, all processes are delayed. So every organization will try to bridge the gap. And that's why early notification can also come, late notification can also come. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. अब दो वीडियोस हम लोगों ने डाले हैं पिछले दिनों में. एक वीडियो जो कल डाला, SBI Junior Associate 2021 notification. किसी ग्रुप में कोई मैसेज चल रहा है, लोगों ने पूछना शुरू किया कि सर इसकी सच्चाई क्या है. देखो, अगर कोई अच्छी खबर आ रही है और कोई बता रहा है तो उसको हम आउटराइटली क्यों कहें, उसकी एनालिसिस क्यों करें कि ये सही है कि गलत है, क्यों करें? हो जाए तो अच्छा ही है ना, सबके लिए अच्छा है. नहीं होगा तो क्या होगा? फरवरी में नहीं होगा, मार्च में आ जाएगा नोटिफिकेशन. मार्च में नहीं आएगा, अप्रैल में आ जाएगा. कोई भी एक्सपर्ट नहीं है जो आपको स्टेट बैंक के बारे में सही डेट बता सके, इस दिन नोटिफिकेशन आएगा. जो लोगों के अपने अपने सोर्स होते हैं उससे वो कोशिश करते हैं इंफॉर्मेशन गैदर करने की, और वो इंफॉर्मेशन पब्लिकली शेयर करते हैं. वो सही भी हो सकती है, कई बार गलत भी हो जाती है, मगर किसी को हार्म नहीं हो रहा उससे. अगर नोटिफिकेशन का किसी ने बता दिया फरवरी में आ जाएगा, अलर्ट हो जाओ, तैयारी हो जाओ, इससे क्या हार्म हो गया? बल्कि अलर्ट हो गए, जल्दी तैयारी शुरू हो गई, क्या हो गया? हमें ऐसे लोगों को बुरा भला नहीं कहना चाहिए. हमें ऐसे लोगों को हेल्प करनी चाहिए कि हाँ, आप अपनी इंफॉर्मेशन को और चेक करके बताइए, क्योंकि आप हमें जगा रहे हैं, आप हमें काम पे लगा रहे हैं, कोई बुरा काम नहीं कर रहे हैं. इसी प्रकार अब हमने एक नोटिफिकेशन डाला कि वेट लिस्ट आएगी फर्स्ट सेकंड थर्ड. अब जैसे ही नए नोटिफिकेशन की बात करते हैं तो जो पुराने सिलेक्टेड लोग होते हैं, जो वेट कर रहे होते हैं, उनमें पैनिक शुरू हो जाता है कि वेट लिस्ट आएगी कि नहीं आएगी. देखो, पहले आप सारी पद्धति को समझ लें. स्टेट बैंक की पद्धति क्या है? स्टेट बैंक की पद्धति यह है कि जो 2020 का नोटिफिकेशन आया है उसमें जो सिलेक्टेड कैंडिडेट है उनकी ज्वाइनिंग होगी. अब कुछ ने कहा अभी तक ज्वाइनिंग नहीं हुई, नेक्स्ट कैसे आ जाएगा? ज्वाइनिंग तो आज हो रही है. जब ज्वाइनिंग आज हो गई तो आज के बाद स्टेट बैंक को पता लगना शुरू हो जाएगा कौन लोग ज्वाइन कर रहे हैं, कौन नहीं कर रहे. इनमें से कहीं ज्वाइन करके भी छोड़ जाएंगे. तो जो ज्वाइनिंग होती है और जो रेजिग्नेशंस होते हैं इस बैच के 2020 के, केवल उसके अगेंस्ट 2020 की वेट लिस्ट आएगी. ये वैकेंसीज ना तो 2021 में एड होनी है ना 2021 इससे अफेक्टेड है. ये वैकेंसीज होती हैं जो उसकी लाइकली रिटायरमेंट थी 2020-21 में, वो वैकेंसीज हैं 2020 नोटिफिकेशन की. और जो रिटायरमेंट होनी है 2021-22 में, वो नोटिफिकेशन का बेस बनेगा 2021 की वैकेंसीज का. इसीलिए मैंने अपनी वन ऑफ दी वीडियो में कहा, क्योंकि कम रिटायरमेंट है अगले साल, इस साल से हो सकता है थोड़ी सी वैकेंसीज 400-500 वैकेंसीज कम भी हो जाए पिछले साल से. तो इसलिए नया नोटिफिकेशन और पुरानी वैकेंसीज का कोई तालमेल नहीं है, तो वो एक दूसरे की इंतजार करने की कोई आवश्यकता नहीं है. स्टेट बैंक चाहे तो नोटिफिकेशन निकाल सकता है
और वो चाहे कि लेट करना है तो लेट कर सकता है, ये उसका विजडम है, ये उसका पैरोगेटिव है, ये उसका डिसीजन है। पर ज्वाइनिंग नहीं हुई, इससे लिंक नहीं है। वेट लिस्ट नहीं आई, इससे कोई लिंक नहीं है। पहली चीज अपने दिमाग में क्लियर कर ले, जो 2020 के लोग हैं उनकी वेट लिस्ट यथा स्थिति के अनुसार आएंगी। अब पास्ट प्रेसिडेंस क्या है, जब भी ज्वाइनिंग होती है लगभग 2 महीने के बाद पहली वेट लिस्ट आती है। अब 25 जनवरी की ज्वाइनिंग है, 2 महीने कब होंगे, 25 मार्च को, तो हम मार्च के अंदर फर्स्ट वेट लिस्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दूसरी वेट लिस्ट कब आएगी, उसके 3 महीने बाद, मीन्स जून में एक्सपेक्ट कर सकते हैं, और तीसरी आएगी सितंबर में। अब ये इस डेट को आएगी नहीं आएगी, ये स्टेट बैंक का प्रेरोगेटिव है, वो जल्दी वेट लिस्ट लाना चाहे तो ला सकता है, लेट लाना चाहे तो ला सकता है। इसमें हम अननेसेसरी चीजों में ना पड़े, पर तीनों वेट लिस्ट आएंगी, चाहे नोटिफिकेशन 2021 फरवरी में आए, चाहे मार्च में आए, चाहे अप्रैल में आए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ना। फर्क किन को पड़ना है, किन को चिंता है, उन लोगों को चिंता है जिनकी एज निकले जा रही है, वो दिन रात प्रभु से प्रार्थना कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी नोटिफिकेशन आ जाए ताकि उनको और मौका मिल जाए। और अगर हमें कहीं से ऐसी सूचना मिलती है कि नोटिफिकेशन आने वाला है, अब वो सच है नहीं है ये तो जानना बहुत मुश्किल है, पर ऐसी सूचना से अगर किसी को हौसला बढ़ता है और वो अपनी तैयारी में जुटना चाहता है तो क्या बुराई है। अब कई लोगों को लगता है कि अगर SBI जूनियर एसोसिएट की हम खबर पे बात करने लगते हैं तो हमें क्या करना चाहिए। पहली चीज बड़ी स्पष्ट है, अगर मैं SBI PO प्री पास कर चुका हूं, मुझे पूरी तत्परता के साथ SBI PO मेन की तैयारी करनी चाहिए। अगर मैं RRB ऑफिसर प्री पास कर चुका हूं, मुझे RRB ऑफिसर की तैयारी करनी चाहिए। अगर मैं IBPS PO प्री पास कर चुका हूं, मुझे IBPS PO मेन की तैयारी करनी चाहिए। मुझे अगले साल के नोटिफिकेशंस के बारे में कुछ भी सुनना नहीं चाहिए। इसके बाद यदि मैं IBPS RRB ऑफिस असिस्टेंट का प्री पास कर चुका हूं, मुझे केवल इसके मेन की तैयारी करनी चाहिए। और अगर मैं IBPS क्लर्क प्री पास कर जाता हूं तो मुझे IBPS क्लर्क मेन की तैयारी करनी चाहिए। और अगर मैं अपीयर भी हुआ हूं और मेरे को लगता है मैं पास कर जाऊंगा तो भी मुझे पहले IBPS मेन की तैयारी करनी चाहिए। पर SBI क्लर्क की तैयारी या SBI PO की तैयारी किसको करनी चाहिए अभी से, वो कैंडिडेट जो 2021 में पहली बार एलिजिबल हो रहे हैं, या वो कैंडिडेट जो अभी तक सारे प्री में अनसक्सेसफुल रहे हैं, आप उनको अगले साल एग्जाम्स में बैठना है, तो कोई विरोधाभास नहीं है। जो आदमी ऑलरेडी रेस में है, चाहे ऑफिसर की चाहे क्लर्क की, पहले उस रेस को उसको फिनिश करना चाहिए। और जो रेस में नहीं है उसको नई रेस में शामिल होना चाहिए। तो इसीलिए हम दोनों तरह के कैंडिडेट्स की सेटिस्फेक्शन के लिए एक बहुत मेहनत करके आपके लिए वीडियो बना रहे हैं। 3 वीडियोस हमारी आती हैं जो फोकस करती हैं ऑफिसर एग्जाम को, एक दिन IBPS PO, एक दिन IBPS RRB ऑफिसर असिस्टेंट, एक दिन SBI PO। फिर शाम को हमारी वीडियो आती है जो क्लरिकल एग्जाम्स को फोकस करती है, IBPS क्लर्क मेन एंड IBPS ऑफिस असिस्टेंट मेन। ये हम अल्टरनेट डेट डालते हैं इवनिंग में, जैसे ही PO के एग्जाम खत्म होंगे इसको हम मॉर्निंग में शिफ्ट करेंगे। फिर जो लोग SBI की तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए हमने SBI जूनियर एसोसिएट की 1 महीने से वीडियोस डालनी शुरू कर दी है। नोटिफिकेशन आएगा नहीं आएगा, कौन सी डेट को आएगा, अभी हम इस पर चर्चा नहीं करते। क्या हमें तैयारी करनी चाहिए, जरूर करनी चाहिए, क्योंकि नोटिफिकेशन तो आना ही है, फरवरी में आ जाए, मार्च में आ जाए, अप्रैल में आ जाए, आएगा तो उस समय टाइम ही नहीं रहेगा, उस समय हाथ पैर फूल जाएंगे, अभी से तैयारी करनी है। इसी तरह SBI PO की जो लोग क्लर्क में जाना नहीं चाहते, ऑलरेडी क्लर्क हैं, सिर्फ अफसर ही उनको बनना है अब, और तीनों एग्जाम अफसर का रिजल्ट आ चुका है, उनको तो क्लियर है ना कि अब मुझे अफसर की तैयारी करनी है SBI PO की, तो क्यों नहीं करनी चाहिए उनको तैयारी, बिल्कुल करनी चाहिए। जो लोग ऑलरेडी बैंकों में क्लर्क हैं उनको अफसर बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए, वो तो तैयारी करते हैं, पास हो ना हो ये अलग बात है।
कई लोग बार बार बैठते हैं, बार बार फेल हो रहे हैं, ये तो एक चांस की बात है, कोई पास होगा कोई फेल होगा, इसमें कोई बुरा मानने वाली बात नहीं है। क्योंकि हम कहते हैं एक दोहा है कि करत करत अभ्यास के जड़मति हो सुजान, रसरी आवत जाते सिल पर पड़त निशान। तो हमें अपना एफर्ट करते रहना है, एफर्ट करते रहना है, चाहे हम पास हो फेल हो। फेल होंगे लोग मजाक उड़ाएंगे, उड़ाने दो, कान बंद कर लो। लोगों का काम है मजाक उड़ाना, क्योंकि आप बार बार बैठ रहे हो, बार बार फेल हो रहे हो, उनको तो मौका चाहिए मजाक उड़ाने का। पर उनके मजाक से आपने भ्रमित नहीं होना है। दुनिया में बहुत ऐसे इंसान हैं, कई बार कोशिश करने के बाद वो सफलता की सीढ़ी चढ़ पाए हैं। हमें उनसे प्रेरणा लेनी है, हमें भ्रमित नहीं होना उन लोगों को देख के जो बार बार फेल हो रहे हैं, बार बार फेल हो रहे हैं, अब ये फेल हो रहे हैं हम भी फेल हो जाएंगे। उसे ऐसे नहीं भ्रमित होना, कोई फेल हो रहा है होने दो, आपने पास होना है, आपने राइट एडवाइजर राइट टाइम फॉलो करनी है, और आपने जीत के दिखाना है, ये जज्बा आपके अंदर होना चाहिए। लोग कुछ भी कहें, एक गाना था बहुत अच्छा, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, छोड़ो बेकार की बातों में बीत ना जाए रहना। तो उसमें क्या सिखाया शायर ने कि दुनिया का काम है बोलना। दुनिया ने तो हमारे भगवान को भी नहीं बख्शा, सीता मैया के लिए भी कुछ कह दिया, क्यों हम लोगों की बातों में पढ़ते हैं। कुछ लोग कहते हैं सर मेरे को ये टीस कर रहा है, वो टीस कर रहा है, क्या मैं पढ़ाई छोड़ दूं। अरे करने दो ना उन लोगों को, उनका काम है। आप समझदार हो, आप इंटेलिजेंट हो, आप पढ़े लिखे हो, वो बेवकूफ हैं जो आपको टीस कर रहे हैं। इग्नोर देम, फॉरगिव देम, उनको माफ करो, आगे का रास्ता तय करो। गॉड ब्लेस यू ऑल।